Hello everyone, a very warm welcome and a very good afternoon all of you once again back on Adda 24/7 English Medium. So today in this particular small session, we are going to discuss some of the important things related to your upcoming examination of SBI Clerical Mains and the expected date that when we can expect the result of SBI Clerical Prelims. So we are going to discuss various important things because from last many days, many of the students are worried about the result and they are not at all focused. They are not focusing on their preparation. काफी students continuously पूछ रहे हैं कि result कब आएगा. Although हमने बहुत बार आप लोगों को बोला है that instead of waiting for the result, you should be preparing for your SBI Clerical Mains examination. One thing that is 100% sure, एक चीज जो 100% sure है, that is you are going to appear in the examination. Exam is going to be conducted. Exam होगा ही. There is no second thought about it. कोई exam postpone नहीं हुआ है, delay नहीं हुआ है. You will be having the SBI Clerical Mains examination. तो जो चीज़ confirm है ही, उससे related हमें why we need to worry about that. उससे related discuss करते हैं, but before that let us have a quick look at some of the important dates. So कुछ भी कहने से पहले, discuss करने से पहले, we will be looking at some of the important dates जो already हो चुकी हैं last year 2021 and 2020. तो कुछ डेट्स आपके सामने गिवन है. इन ईयर 2020 प्री एग्जाम डेट वाज इन फेब, रिजल्ट वाज डिक्लेयर्ड इन अक्टूबर 2020, देन मेंस एग्जामिनेशन वाज कंडक्टेड ऑन 31st अक्टूबर 2020. अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज आप ये समझिए दैट वी वेरी वेल नो कि 2020 में व्हाट वाज द सिनेरियो, क्या सीन था. कोविड वाज देयर. So that is the reason ki the difference of months between pre-exam date and its result itna delay hua tha, right? Itna delay is reason se hua tha, there was a reason of COVID. But yahan pe main cheez jo focus karne wali hai, that is how many days SBI has given you. SBI ne aapko kitne din diye the for preparing of your mains examination. To agar aap dekhenge, so from 20th October, jis din aapka result aya, the day exam, the prelims exam result was there 20th of October, and on 31st October you had your mains examination, right? So 11 days of October, 10 days maan lete, only 10 days were there which SBI has given you for your preparation, right? And we always say this one thing, ye jo time gap hota hai between the declaration of prelims result and the day on which mains examination is being conducted, ye jo phase hota hai, it is not for your preparation, it is for your revision. ये हर फैकल्टी आपको बार बार बोलती है कि ये जो फेस है दैट इज फॉर रिविजन. नाउ आप खुद बताइए, दोज कैंडिडेट्स हु विल बी वेटिंग फॉर द रिजल्ट, क्या उन्होंने 10 दिन में, इन दोज 10 डेज कितना प्रिपेयर किया होगा, कितना प्रिपेयर कर पाए होंगे. सो दैट इज द थिंग दैट यू शुड अंडरस्टैंड. सेम सीन देखिए आपका फिर से 2021 में भी हुआ है. एग्जामिनेशन ऑफ प्रिलिम्स, प्रिलिम्स एग्जाम ऑफ एसबीआई क्लर्क वॉज इन जुलाई, राइट, एंड द डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट वॉज इन सेप्टेम्बर. चलिए यहाँ पे मैं लिख देते हैं, हेयर वी हैड दिस कोविड सीन गोइंग ऑन, इसलिए इतना डिले हुआ. एंड हेयर वी हैव एसबीआई अप्रेंटिस एग्जामिनेशन, एसबीआई अप्रेंटिस का कुछ एग्जामिनेशन था, तो देयर वॉज सम डिले इन द रिजल्ट. तो रिजल्ट जो डिले हो रहा है दैट इज नॉट ऑफ आर कंसर्न, दैट इज नॉट एट ऑल, वी नीड नॉट टू वरी अबाउट दैट. रिजल्ट के बाद यहाँ पे देखिए, लास्ट ईयर 21 सेप्टेम्बर को रिजल्ट वॉज डिक्लेयर्ड, एंड ऑन 1st अक्टूबर 2021 यू हैड योर मेन्स एग्जामिनेशन. तो अगेन जुलाई अगस्त सेप्टेम्बर 30 डेज, 9 डेज यहां पे मिले आपको. अब आप मुझे एक चीज बताइए, विच इज मोर इंपॉर्टेंट थिंग, शुड बी वेट फॉर द रिजल्ट ऑफ डिक्लेरेशन ऑफ प्रिलिम्स और शुड बी स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर योर मेन्स एग्जामिनेशन, बिकॉज दैट इज द ट्रेंड दैट एसबीआई हैज बीन फॉलोइंग फॉर लास्ट 2 ईयर्स, एंड चांसेस आर हाई कि दिस टाइम ऑल्सो, दिस ईयर ऑल्सो एसबीआई इज गोइंग टू फॉलो द सेम पैटर्न. कौन सा पैटर्न? As soon as they will declare the prelims result, after 10 days, maximum 10 to 11 days, your mains examination will be there. So you will not get any time for your preparation, and that days will be for revision. तैयारी के लिए नहीं होंगे, उन दिनों में आपको प्रिपेयर अपना रिविजन करना होगा. सो द ओवरऑल फंडा ऑफ कंडक्टिंग सच सेशन इज कि हम दोबारा आपको एक चीज समझा पाए, दैट प्लीज, दैट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू, डू नॉट वेट फॉर द रिजल्ट. देखिए जब भी हम एग्जाम देते हैं, कहीं ना कहीं वी नो दैट हाउ वी हैव परफॉर्म्ड इन द एग्जामिनेशन. किसी और को पता हो या ना हो, हमें जरूर पता होगा, बिकॉज वी हैव गिवन द एग्जामिनेशन दैट हाउ मच मार्क्स वी आर गोइंग टू गेट, कैसा परफॉर्मेंस आपका रहा है.
सो इफ यू आर 100% श्योर और इवन 90-100% श्योर कि हाँ आपका क्लियर हो जाएगा, देन यू शुड स्टार्ट प्रिपेयरिंग, कंटिन्यू प्रिपेयरिंग फॉर योर मेन्स एग्जामिनेशन. डो नॉट वेट फॉर द रिजल्ट, बिकॉज आपको ज्यादा दिन नहीं मिलेंगे, हार्डली यू विल गेट 10 days, 11 days इन योर मेन्स एग्जामिनेशन. एंड अकॉर्डिंग टू द नोटिफिकेशन, रिजल्ट कैन बी आउट एनी टाइम इन दिसंबर. ऑलरेडी टू डेज 23rd, सो इन नेक्स्ट 7 days रिजल्ट आ जाएगा. एंड आफ्टर दैट फर्दर आफ्टर नेक्स्ट 10 days, जैन मंथ है आपका, हो सकता है फर्स्ट वीक ऑफ जैन यू माइट बी हैविंग योर एग्जामिनेशन ऑफ SBI क्लेरिकल, राइट? सो कंटिन्यू प्रिपेयरिंग फॉर योर मेन्स एग्जामिनेशन विदाउट गिविंग इट एनी सेकेंड थॉट. और ज्यादा से ज्यादा वर्स्ट टू वर्स्ट केस में क्या हो सकता है, मे बी यू विल नॉट बी एबल टू क्लियर द प्रीलिम्स, तो फिर उससे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? जो हमने पढ़ा है, विल इट गो वेस्ट? इट विल नेवर गो वेस्ट. दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू इन द अपकमिंग एग्जामिनेशन. SBI PO मेन्स भी तो है, आपने दिया होगा, यू मस्ट हैव गिवन SBI PO प्रीलिम्स, तो मेन्स उसका भी है. फिर एक नई साइकिल हमारे एग्जामिनेशन की शुरू होगी इन ईयर 2023. सो वट एवर वी आर गोइंग टू प्रिपेयर, इट्स नॉट अ केस कि वो वेस्ट जाएगा. सो इट्स बेटर बी दैट वी आर रेडी फॉर द सिचुएशन, राइट? चलिए, तो नाउ इन दिस केस ये हमने ट्रेंड समझ लिया SBI का. आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, दो आपके पास एग्जाम ऑलरेडी एग्जाम्पल्स हैं 2020-21 का, दैट इट विल गिव यू 10-9 days इन योर मेन्स एग्जामिनेशन, दैट इज इट. नाउ वॉट शुड बी डू, जो मैंने आपको बोला है वही हमें करना है. डू नॉट वेट फॉर द रिजल्ट, हैव फेथ इन योर कॉन्फिडेंस. अगर आपको 1% भी लगता है दैट यू माइट क्लियर द एग्जामिनेशन, स्टार्ट कंटिन्यू प्रिपेयरिंग फॉर योर मेन्स एग्जामिनेशन एंड डो नॉट गिव एनीथिंग एनी अदर थॉट. एंड डेफिनेटली बिल्कुल MR, जब हम इतना SBI को जानते हैं, सो वी शुड बी रेडी फॉर ऑल दी वर्स्ट केसेस ना. एंड दैट इज द थिंग दैट आई हैव डिस्कस्ड इन दिस पर्टिकुलर सेशन. टाइम आपको नहीं मिलेगा बिटवीन द डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट एंड द डेट ऑन विच मेन्स एग्जामिनेशन विल बी कंडक्टेड. सो हम पहले से रेडी रहना, वाई टू वेट फॉर एनीथिंग? एंड अगर आप जितने ज्यादा पहले रेडी रहेंगे, यू विल बी फार अहेड ऑफ अदर कैंडिडेट्स. फाइट तो करना है ना. चलिए, सो वी विल जस्ट वाइंड दिस सेशन, ज्यादा टाइम आपका लेंगे नहीं, सो दैट यू कैन प्रिपेयर फॉर एग्जामिनेशन. ये दो चीजें इंपॉर्टेंट है. द फर्स्ट वन इज द टेस्ट सीरीज फॉर योर प्रीलिम्स मेंस एग्जामिनेशन ऑफ SBI क्लेरिकल. जितने भी लोगों को देना है अभी, तो मॉक टेस्ट देना डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है. अगेन दिस मच प्राइस डू नॉट हैव टू पे यहाँ पर रिलेटेड टू SBI PO मेंस. जस्ट यूजिंग कोड Y537S टू गेट द मैक्सिमम डिस्काउंट. अपार्ट फ्रॉम दैट द बेस्ट थिंग ऑफ कोर्सेज विल बी गोइंग फॉर द बैंक महापैक प्लस. आपको अलग अलग कोर्सेज के लिए जाना नहीं है, जस्ट वन बैंक महापैक प्लस. देयर यू विल बी गेटिंग बैंकिंग प्लस रेगुलेटरी बॉडी एग्जामिनेशन, सारे लेटेस्ट कोर्सेज विल बी गिवन एक्सेस टू यू. एंड अगेन द कोड विल बी Y537. ठीक है, तो मिलते हैं अगले सेशन में. एंड देखिए जोन, आपका कंसर्न ठीक है, बट ये चीज मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं कि मतलब एकदम से सडन आप क्या ही कर लेंगे. ठीक है, अगर चलिए आपको पता चल गया ठीक है फाइनली प्रीलिम्स क्लियर है, तो उस दिन क्या आप आउट ऑफ 24 hours 48 hours स्टडी कर लेंगे? नहीं ना, हमारा वही रूटीन होगा, उतना ही आप तैयारी करोगे. तो इससे अच्छा कि हमारा दिमाग इधर उधर डाइवर्ट हो, प्रिपरेशन डिस्ट्रैक्ट हो, इट्स बेटर ना टू रिमेन फोकस्ड. चलिए टाइमिंग, सो एज ऑफ नाउ आई एम कंडक्टिंग, वी हैव स्टार्टेड अ फाउंडेशन सीरीज जहां पे हम टारगेट करें 2023 के. तो ऑल दी एग्जामिनेशंस विल बी कवर्ड, बेसिक से स्टार्ट है. टाइमिंग इज फ्रॉम 7-8 PM. अपार्ट फ्रॉम दैट रिलेटेड टू SBI क्लेरिकल मीन्स, राइट, वेरी सून वी विल बी स्टार्टिंग अ सीरीज फॉर दिस एज वेल. चलिए, सो लेट्स मीट अप अगेन इन आर रेगुलर सेशंस ऑफ YouTube. टाइमिंग बता दिए, एंड कीप प्रिपेयरिंग फॉर योर मेन्स एग्जामिनेशन विद अस एट 24/7 इंग्लिश मीडियम. हैव अ वंडरफुल डे, टेक केयर एंड गुड बाय.